कभी कभी हम सामने वाले पर इतना विश्वास कर लेते हैं कि उसको अपने दिल की हर बात, अपने घर का हर हाल बयान कर देते हैं, है ना। लेकिन यकीन मानो, हम अपने जीवन में ये सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं और अपने लिए ही मुसीबत के दरवाजे खोल रहे हैं। मत बताओ किसी को अपने दिल की हर बात, मत बताओ किसी को अपने घर का हर हाल। किसी ने क्या खूब कहा है कि मदद मांगने जाओ तो अक्सर टालने लगते हैं लोग, बात पता चल जाए तो उछालने लगते हैं लोग। मत बताना किसी को अपने दिल का, अपने घर का हर हाल, क्योंकि अक्सर इसी बात का फायदा उठाते हैं लोग।